हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। माय नेम इज़ डॉक्टर एसी अब्बास, कंसल्टेंट फिजियोथेरेपिस्ट और हिजामा स्पेशलिस्ट। हमारा सेंटर बालागंज लखनऊ में है, फिजियो केयर एंड हिजामा सेंटर के नाम से। अगर आपको भी सर्वाइकल प्रॉब्लम है, सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस है, लंबर स्पाइन में प्रॉब्लम है, शियाटिका है, नर्व कंप्रेशन है, जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द, गर्दन का दर्द बना रहता है, तो हमारे सेंटर पे आप विज़िट करें। हमारे यहाँ फीमेल फिजियोथेरेपिस्ट भी अवेलेबल हैं और हमारे यहाँ जो सुविधाएं हैं फिजियोथेरेपी से रिलेटेड, फिजियोथेरेपी ट्रीटमेंट है, कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट है, हिजामा थेरेपी हैं, एडवांस फिजियोथेरेपी टेक्निक के थ्रू सारे इलाज किए जाते हैं, वो भी बहुत कम पैसे में। हमारा पता है बालागंज चौराहा, नायरा पेट्रोल पंप के सामने, बालागंज लखनऊ।